क्या सही में एक साउंड इफेक्ट और साउंड लगाने से हमें कुछ ऐसे व्यूज मिल सकते हैं जो कि अनबिलीवेबल हो। नमस्ते दोस्तों, मैं हूं तुम्हारा हिमांशु और एक वीडियो को वायरल करने के लिए तुम्हें एक साउंड और साउंड इफेक्ट की बहुत लोड होती है। तो मेरे पास कुछ ये साउंड इफेक्ट है जो कि तुम सुन सकते हो। और भाई ये तो बात रही साउंड इफेक्ट की, और जो सॉन्ग होता है वो तुम्हारी घटिया वीडियो को वायरल कर सकते हैं एक बढ़िया सॉन्ग लगाने की वजह से। और भाई अगर तुम्हारे अभी भी दिल में करियर बनाने का अगर कीड़ा बचा है तो मेरे को फॉलो करके कमेंट में सॉन्ग लिख देना, उसके बाद डीएम चेक कर लेना क्योंकि तुम्हें मिल गया होगा।